નમસ્કાર વિદ્યાર્થી મિત્રો મારી યુટ્યુબ ચેનલ વિદ્યાદીપમાં આપ સૌનું હાર્દિક સ્વાગત છે મિત્રો આજના વિડીયોની અંદર આપણે ધોરણ દસ વિષય છે હિન્દી તેમાં દ્વિતીય સત્રમાં પાઠ સત્તર આ પાઠનું નામ છે કાશ્મીર આ પાઠના સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નો અને તેમના જવાબો વિશે આજે આપણે આ વિડીયોની અંદર માહિતી મેળવીશું વિદ્યાર્થી મિત્રો જો તમે મારી ચેનલમાં નવા હોય તો મારી ચેનલને જરૂરથી સબ્સ્ક્રાઇબ કરો વિડિયો લાઇક કરો શેર કરો અને બેલ નોટિફિકેશન આઇકોન ઓન કરો જેથી આગળના દરેક નવા વિડિયોની નોટિફિકેશન તમારા મોબાઈલની સ્ક્રીન પર મળી શકે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો શરૂ કરીએ ધોરણ દસ વિષય છે હિન્દી તેમાં પાઠ સત્તર આ પાઠનું નામ છે કશ્મીર સ્વાધ્યાય તેમાં પહેલો પ્રશ્ન નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે એક એક વાક્ય મેં ઉત્તર લખીએ પ્રશ્ન એક નો પહેલો પ્રશ્ન કવિને નાવો કી નગરી કેસે કહા હે જવાબ કવિને નાવો કી નગરી કશ્મીર કો કહા હે બીજો પ્રશ્ન कश्मीरी हवा क्या गाती है जवाब कश्मीरी हवा गीत गाती है त्रीजो प्रश्न जंगल में किन किन के बीच होड लगी है जंगल में तितले और टिटिहरियों के बीच होड लगी है चौथो तो प्रश्न कवि को चश्मे और फूल कैसे लगते हैं? कवि को चश्मे रुमानी और फूल हिमानी लगते हैं। प्रश्न नंबर बे निम्नलिखित प्रश्नों के दो तीन वाक्यों में उत्तर लिखिए पहलो प्रश्न कश्मीर में सुबह किस तरह होती है कश्मीर में सुबह बहुत सुहानी होती है सनसन करती हुई शीतल हवा चलती है शालीमार बाग सैलानियों से, से भरा रहता है भोरे गुंजार करते रहते हैं ऐसे सुहाने वातावरण में सूर्य की किरण उभरती हुई दिखाई देती है इस समय ऐसा लगता है कि मानो झील के किनारे किरण मालिन का रूप धरकर अवतरित हुई हो और वह डलिया में धूप को भर कर ले आई हो वह उस धूप को बजरों पर बिखेर रही हो बीजो प्रश्न कश्मीर की रक्षा के लिए कभी क्या कहते हैं जवाब कभी कश्मीर की प्रशंसा करते हुए कहते हैं कि यह भारतवर्ष की बर्फीली पगड़ी ही पगड़ी की तरह है यहाँ की सुंदर घाटियों अमरनाथ की राहों शेषनाग के क्षेत्र देवदारू के हरे भरे वृक्षों से अच्छी है इस क्षेत्र में सर्वत्र तिरंगा झंडा फहरा रहा है आज कश्मीर में अशांति व्याप्त है हमें उसकी जान से रक्षा करनी है दुश्मन का डटकर मुकाबला करना है हमें इस बात का ध्यान रखना है कि कश्मीर पर किसी तरह की आंच न आने पाए तीजो प्रश्न कश्मीर में हवा चलने पर वातावरण कैसा होता है कश्मीर में हवा चलने पर वातावरण बहुत सुंदर हो जाता है की हवा में गीत संगीत स्वर लहरी का आभास होता है लगता है हवा में किसी नई नई गजल का स्वर गुंज रहा हो त्यार चौथा प्रश्न पश्मीना ध्वज से कवि क्या कवि का क्या तात्पर्य है जवाब पश्ना ध्वज का अर्थ है हमारा राष्ट्रीय तिरंगा झंडा यह झंडा हमारे देश के शान मान और हमारा प्राण है इसके तले देश के सभी निवासी सुरक्षित है यह सौम्य ढंग से नागरिकों की रक्षा का प्रतीक है पांचवा प्रश्न कवि ने कश्मीर को नावों की नगरी क्यों कहा है कश्मीर की प्राकृतिक छटा मन को मोह लेने वाली है यहाँ अनेक जिले और सरोवर हैं, जिनमें सैलानी सुंदर नावों में नौका विहार का आनंद लेते हैं। नावे कश्मीर की पहचान है इसीलिए कवि ने कश्मीर को नावों की नगरी कहा है त्यारछी प्रश्न नंबर त्रन निम्नलिखित प्रश्न का पांच वाक्य में उत्तर लिखिए पहला प्रश्न कवि कश्मीर दर्शन के लिए आह्वान देते हुए कश्मीर का कैसा चित्र प्रस्तुत करते हैं तो चलो जो कश्मीर अत्यंत सुंदर और रमणीय प्रदेश है इसके प्राकृतिक रचना मन को मोह लेती है कभी कश्मीर का फूलों की घाटी नावों की नगरी के रूप में वर्णन करते हैं। अनेक सुंदर सरोवर है सैलानी नौका विहार का आनंद ले सकते हैं। शालीमार बाग को सैलानियों के आकर्षक का केंद्र बताया गया है झीलों के किनारे सूर्योदय का अनूठा दृश्य देखने को मिलता है घाटी में मखमली है कहीं बसती है तो कहीं वोरान मन भावन स्थान है। सितल पानी वाले झरने और कोमल फूलों की भरमार है घाटी में देवदारू के पेड़ों की शोभा निराली है यही अमरनाथ की पवित्र गुफा और शेषनाग सरोवर है कवि फूलों की घाटी और नावों की सुंदर नगरी में चलने के लिए लोगों का आह्वान करते हैं प्रश्न नंबर चार निम्नलिखित शब्दों के पर्यायवाची शब्द लिखिए पवन तो तेनो समान शब्द थे समीर चमन तो तेनो समानार्थी शब्द उद्यान तेवी जीते मल्ला मा, माजी मस मसहरी मच्छरदानी पंछी अंडज आलम सृष्टि मौसम ऋतु सबनम ओश ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર પાંચ નિમ્નલિખિત શબ્દો કે વિરોધી શબ્દ લિખી ખાટી તો તેનો વિરોધી શબ્દ શિખર શ્યામ શ્વેત દૂર નિકટ સ્વર્ગ નરક મીઠી કડવી ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર છ નિમ્નલિખિત શબ્દો કે વિશેષણ બનાવીએ બર્ફ બર્ફીલા મખમલ મખમલી હિમ હિમાની સ્વર્ગ સ્વર્ગીય વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં આપણે ધોરણ દસ વિષય છે હિન્દી તેમાં પાઠ સત્તર તેમના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ આગળના પાઠના સ્વાધ્યાયનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાઠ અઢારની અંદર ત્યાં સુધી આવજો